अभी एक कार है कल्टस EFI 2012 मॉडल। मेरे दोस्त की ये गाड़ी है और इसमें प्रॉब्लम ये आई कि वो ऑफिस जा रहा था तो गाड़ी जो है वो अचानक ही बंद हो गई और RPM उठाना बंद हो गई। उसने एक राह चलते हुए मतलब जो है कहीं पे भी गया और उसने एक मैकेनिक को दिखाई, तो उसने इसका थ्रॉटल वगैरह खोला और क्लियर करा। तो वो किस तरीके से क्लियर किया कि उसको दोबारा अभी के अभी विदिन 2 आवर्स वो मेरे पास दोबारा आया और कहा कि भाई प्रॉब्लम हुई है। भाई इस तरीके से थ्रॉटल क्लियर किया है, ये देखें। इसके अंदर आप ये देखें कि जंग कितना भरा हुआ है, इसको क्लियर नहीं किया गया। हालांकि इस जब तक के ये क्लियर नहीं होगा, ये देखें इसके अंदर आप कचरा देख रहे हैं किस हद तक कचरा भरा हुआ है। जब ये क्लियर नहीं हो पाएगा तो इसका टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा। जब टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा तो इसके RPM स्टेबल नहीं हो पाएंगे। तो मैं अभी अपने दोस्त से पूछता हूँ, हाँ भाई क्या हुआ आपके साथ? बंद हो रही थी, बार बार 3000 RPM से ऊपर झटके मार रही थी, मिसिंग कर रही थी। अभी फिर फ़ायदा हुआ कुछ उसको दिखाने का? फिलहाल के लिए तो चल गई थी, लेकिन वही हुआ थोड़े टाइम बाद चलने के बाद खड्डा वड्डा आया, कोई कचरा वचरा होते गया होगा अंदर, वही मसला। ये कचरा बेसिकली रेडिएटर से आता है और कूलेंट हालांकि डाल दिया है इसमें, लेकिन ये इसको क्लियर करना सही तरीके से अगर क्लियर ना किया जाए तो ये मसला पैदा कर देता है दोबारा से। तो अभी मैं इसको क्लियर करूँगा, आप लोगों को दिखाऊँगा। ये देखें कि कितना कचरा इसके अंदर भरा हुआ है ना। तो मैं अभी इसको क्लियर करूँगा और इसके बाद फिर आपको मैं दिखाऊँगा कि गाड़ी कैसे स्टेबल होती है। अब आप लोग देखें कि ये क्लियर हो गई है, अंदर कोई कचरा नहीं है, ठीक है। आपने देखे नीचे से भी नज़र आ रही होगी, पीछे ज़मीन पूरी क्लियर हो गया और ये भी जगह मैंने क्लियर की है। WD-40 इस्तेमाल किया है और टोटल क्लीनर इस्तेमाल किया है, तो ये क्लियर हुई है, ठीक है। तो अब इसके अंदर जब हमारा रेडिएटर पानी फेंकेगा तो टेम्परेचर मेंटेन होगा। जब टेम्परेचर मेंटेन होगा तो यहाँ पर एक जो है मैग्नेट होता है, वो अपना वर्किंग जो है, जब टेम्परेचर हीट आती है तो ये अपना RPM मेंटेन कर देती है गाड़ी, ठीक है। जब तक कि इसको आप क्लियर नहीं करेंगे कभी भी नहीं हो पाएगा। तो मैंने इसको क्लियर कर दिया, अब मैं इसको फिटिंग करूँगा, फिर मैं आपको इसके RPM भी दिखाऊँगा कि कैसे चल रहे हैं। तो व्यूअर्स फिटिंग हो गई है थ्रॉटल की, बिल्कुल ओके करके ना। ये देखें, ये इसके मैंने दोनों रेडिएटर के पाइप भी लगा दिए, सब ओके हो गया जी। भाई सल्फ दो, बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें बिल्कुल साउंडलेस इंजन हो गया। और अब मैं RPM भी आपको दिखाता हूँ। अब ये मेंटेन करेगी, तो RPM कैसे मेंटेन करती है। अभी RPM ये दिखा रही है आपके सामने 1500। ये जैसे ही टेम्परेचर मेंटेन होगा ये अपनी जगह पे आ जाएगी। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। तो व्यूअर्स देखें, ये अपना टेम्परेचर मेंटेन करना शुरू हो गई है। अभी आप लोग देख रहे होंगे ये कूल से जो है हॉट की तरफ जा रहा है और RPM देखें आहिस्ता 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 ये डाउन करना शुरू कर रही है। जैसे ही ये अपना टेम्परेचर मेंटेन करेगी RPM इसके अपनी जगह पे आ जाएंगे। तो व्यूअर्स देखें, अब जो है ये RPM जो है इसके स्टेबल होना शुरू हो गए। ये अब तकरीबन 800 पे आ जाएंगे और ये बिल्कुल स्टेबल हो जाएगी इंशाल्लाह। बेसिकली काम अगर क्वालिटी से किया जाए, सही तरीके से किया जाए, तो बंदा भी खुश होता है और आप ख़ुद भी मुतमईन रहते हैं। लेकिन सिर्फ अगर पैसा कमाने मकसद हो तो फिर आपका नाम नहीं रहता, आपको लोग जो है बुरे अल्फाज में याद करते हैं। तो अभी जो है ये अपनी जगह पे आ चुके हैं RPM। ये देखें व्यूअर्स, ये अपनी जगह पे आ गए। मैं अभी आपको एक्सीलेटर भी दे के दिखाता हूँ। एक्सीलेटर दीजिएगा जनाब, छोड़ दो। ये देखिए, ये आ गए अपनी जगह पे। तो अब हम अपने दोस्त से पूछते हैं, हाँ भाई क्या कहते हैं अब आप इसके बारे में, कैसा काम हो गया? अब मज़ा आ गया? उस टाइम पैसे कहाँ गए फिर? तो भाई
ये सैयद ऑटोज़ आपके सामने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कारों का भी जो है वो हम काम करते हैं, लेकिन वो भी सिर्फ यारों दोस्तों की। तो इंशाल्लाह जो है वो जो भी देख रहा है और मैडी की तरफ से कोई पैगाम है तो भाई तुम भी दे दो यार। काम उसी से कर रहा हूँ भाई जिसको आता हो, जो मतलब मंजा हुआ हो इस फील्ड में। ये जो है ना, ये चीज़ें जो होती हैं हर किसी का बस की बात नहीं होती। सही है भाई, ठीक है।